दुनिया के 5 ऐसे जानवर जो कि अमर है। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं विस्तार से। इस धरती पर जन्म लेने वाला इंसान शायद ही सोचता होगा कि उसे मौत कभी न कभी आनी है, लेकिन मौत एक ऐसा सच है कि जिसे कोई नहीं टाल सकता। करोड़ों प्रकार के जीवों से भरी इस धरती पर कुछ जीव ऐसे भी होते हैं जिनका मौत कुछ भी बिगाड़ नहीं सकती। आज हम आपको धरती पर मौजूदा 5 ऐसे जीवों के बारे में बताएंगे जो कि अमर हैं। हमारे लिस्ट में पहला नंबर पे है हाइड्रा। सोचिए अगर कभी इंसान बूढ़ा ही ना हो तो क्या होगा। ऐसा हो गया तो इस धरती पर सब लोग बच्चे या जवान ही मिलेंगे। हाइड्रा नाम का जानवर कभी भी बूढ़ा नहीं होता। कभी भी का मतलब कभी भी नहीं। यह सुनकर आपको ऐसा लग रहा होगा कि कुदरत ने ऐसा कौन सा अमृत देकर बहुत बड़ी गलती की है, लेकिन इस जानवर के बहुत ही ज्यादा शिकारी हैं जो इसे मारकर खा जाते हैं और इसकी संख्या नहीं बढ़ती है। यह जानवर या तो किसी बीमारी से मरता है या किसी का शिकार हो जाता है। अध्ययन के बाद पता चला है कि इस जानवर के बड़ी पार्ट्स खराब हो जाने के बाद यह उसे तोड़कर नए लगा लेता है। यह कुछ इस तरह होता है जैसे कि डिवाइस की बैटरी निकालकर वहां पर नई बैटरी लगा देना। इस प्रकार के इंसान के दृष्टिकोण से देखें तो भविष्य में इस पर की जाने वाली रिसर्च इंसान के लिए बहुत बड़ी क्रांति ला सकती है। हमारे लिस्ट में दूसरा नंबर पे है लैंगफिश। लैंगफिश जब पहली बार वैज्ञानिकों के सामने आए तो उसके बारे में जानकर वे हैरान रह गए। इसकी सबसे बड़ी खासियत जो कि किसी के पास नहीं है वे यह है कि यह मछली पानी और खाने के बिना खुद को 5 साल तक जिंदा रख सकता है। सोचो दोस्तों, 5 साल तक जिंदा रख सकता है। अफ्रीका में पाई जाने वाली यह मछली सूखा पड़ने के बाद और सारा का सारा पानी जमीन में सोख लिए जाने के बाद भी बड़ी आसानी से जमीन में अपने आप को गाड़ लेती है। अपने शरीर में मौजूदा जैविक घड़ी को धीमा करके यह शांति निद्रा में चली जाती है। जब तक मौसम इसके लिए अनुकूल नहीं होता तब तक यह बाहर नहीं निकलती। बिना पानी और बिना खाने के सिवाय किसी स्थिति में यह सालों तक रह लेती है। अगर इंसान किसी भी तरह से इस काबिलियत को हासिल कर पाए तो तेजी से बढ़ती लोक संख्या की भूख मिटाने का सवाल ही खत्म हो जाएगा। एस्ट्रोनॉट जो सालों तक पृथ्वी से दूर अंतरिक्ष में रहते हैं, उनका अंतरिक्ष में समय बीतना काफी ज्यादा आसान हो जाएगा। ऐसी ही कई मुश्किल चीजें इतनी आसानी से हो जाएंगी जिसकी आज बस कल्पना ही की जा सकती है। हमारे लिस्ट पर है तीसरा नंबर डांडीग्रैंड। इस जानवर को वाटर बियर के नाम से भी जाना जाता है। 1 मिलीमीटर से भी छोटे और 8 पैरों वाला इस जानवर की खासियत जब आप जानेंगे तो चौंक जाएंगे। इसको इस लिस्ट में रखने का सबसे बड़ा कारण यह है कि यह किसी भी खतरनाक परिस्थिति में अपने आप को बचा ही लेता है। इसमें इंसान से 1000 गुना ज्यादा रेडिएशन को झेलने की क्षमता होती है। -273 डिग्री सेल्सियस से लेकर +151 डिग्री सेल्सियस यह वे तापमान है जिसमें इस जानवर ने खुद को जिंदा रखकर दिखाया है। वाटर बियर पानी के बिना 10 सालों तक जिंदा रह पाता है। ये कालावधि इस धरती में मौजूदा इंसान को ज्ञात बेहद कम जानवर ही छू पाते हैं। 2007 में एक एक्सपेरिमेंट के दौरान जब वाटर बियर को स्पेस में ले जाया गया तो इसने 10 दिनों तक बस ऑक्सीजन मास्क के साथ घातक रेडिएशन का सामना करते हुए जिंदा रहकर दिखाया था। और हमारे चौथे लिस्ट पर आता है ट्यूराटिसिस न्यूटिकिला। इस जेलफिश को इमोर्टल जेलफिश यानी कि अमर जेलफिश कहा जाता है क्योंकि सच में यह अमर ही होती है। बेहद ही खूबसूरत दिखने वाली यह जेलफिश जब पूरी तरह से बड़ी हो जाती है तब यह अपने शरीर का हिस्सा छोड़कर फिर से बाल अवस्था में पहुंच जाती है। फिर से बूढ़ी होने के बाद फिर से छोटी बन जाती है और यह चक्कर यूं ही चलता रहता है। यह चक्र तब तक चलता रहता है जब तक यह किसी समुद्र जीव के शिकार ना बन जाए। और यही वजह है कि यह अमर होने के बाद भी इनकी संख्या औसत ही रहती है। हालांकि यह जीवन चक्र ऐसे ही चलता है, लेकिन क्या जेलफिश को उसकी मछली लाइफ के बारे में पता होता है या फिर से बच्चा होने के बाद वे नई यादों की शुरुआत करती है? इन सवालों का जवाब आज भी पता नहीं चल सका है। आपको इस जेलफिश के बारे में क्या खास लगा है वे हमें कमेंट जरूर
करके बताना। हमारे लिस्ट का आखिरी और पांचवा प्लेनेरियन प्लेटफॉर्म। प्लेनेरियन प्लेटफॉर्म यह जानवर किसी भी फैंटेसी फिल्म विलेन से कम नहीं है। इसके बारे में हम आपको ऐसा क्यों कह रहे हैं, यह आपको इसके बारे में जानकर ही पता चलेगा। यह एक ऐसा जानवर है कि जिसे अगर आपने काट डाला तो इसके दोनों हिस्से जिंदा रहेंगे और अब यह दोनों अलग अलग जानवर बन जाएंगे। यह जानवर अपने काटे शरीर में जिस हिस्से में सर नहीं है उस हिस्से में बस 2 हफ्तों के अंदर ही सर उगा लेगा और यह दूसरा प्लेनेरियन प्लेटफॉर्म बन जाएगा। अपनी इसी अनोखी काबिलियत के दम पर यह जानवर अपने डैमेज हुए टिश्यू जो इस बुढ़ापे की ओर ढकेलते हैं उन्हें बदल देता है और इसी वजह से यह कभी बूढ़ा नहीं होता है। अपने आप को बार बार इस तरह से रिसाइकल करने की वजह से मानो कि मौत इसकी गुलाम बन जाती है। तो दोस्तों आप सोच ही सकते हो, अगर इसे आप काट भी दोगे तो ये फिर से जिंदा हो जाएगा। ऐसा अनोखा जानवर ये है। तो कैसा लगा दोस्तों यह वीडियो? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और हाँ दोस्तों, आप मुझे कमेंट करके बताइए इन 5 जानवरों में से सबसे अच्छा जानवर आपको कौन सा लगा। तो आज के लिए इतना ही इस वीडियो में दोस्तों। अगर इसी तरह की जानकारी आप जानना चाहते हैं तो हमारे YouTube चैनल ई ज्ञान को जरूर सब्सक्राइब करें।